आपकी कार के सस्पेंशन के अंदर अगर इस तरह की रेटलिंग साउंड आ रही है, ये ख़राब रास्तों पे इस तरह का मेटेलिक आवाज़ आता है, तो ये कैलिपर पिन के कट जाने की वजह से या फिर इसकी ग्रीस सूख जाने की वजह से होता है। आइए इस वीडियो में इसको ठीक करना सीखें। ये पिन ब्रेक असेंबली के ब्रैकेट में होती है, तो नया ग्रीस लगाने से पहले पुरानी मिट्टी और ख़राब ग्रीस को अच्छे से साफ़ करना ज़रूरी होता है। इसके अंदर ये जो देख रहे हो यहाँ पे लगती है ये पिन। यहाँ आपको नॉर्मल ग्रीस नहीं लगानी है, बल्कि यहाँ पे स्पेशल हाई टेम्परेचर सिलिकॉन ब्रेक ग्रीस यूज करनी है। ये टीवीएस कंपनी के मैं आपको दिखा रहा हूँ। नॉर्मल ग्रीस क्या होता है, जल्दी पिघल जाती है और पिन जो है फिर से ड्राई हो जाती है। तो यहाँ पे मेक श्योर करना कि जब भी आप कहीं काम करवाओ तो यहाँ पे हाई टेम्परेचर वाली ग्रीस ही अप्लाई करवाना, जो मैं आपको वीडियो में दिखा रहा हूँ। ग्रीस लगाते समय ध्यान रखना है कि सिर्फ एक पतली और बराबर लेयर ही लगानी है। ज़्यादा ग्रीस लगाने से हाइड्रोलिक लॉक बन जाएगा और पिन सही से मूव नहीं करेगी। मेरे केस में पिन ज़्यादा कटी नहीं है, तो यहाँ पे मैं सिर्फ ग्रीस अप्लाई करवा रहा हूँ और साथ में एक पेपर डलवाऊंगा, जिससे इसकी लाइफ 5 से 6,000 किलोमीटर बढ़ जाएगी। और नेक्स्ट सर्विस आने ही वाली है, तो उसमें मैं इसमें नई पिन लगवा लूँगा। इस पिन के ऊपर एक रबर बूट लगी होती है, तो उसको आप देख लेना। अगर ये कट गई है तो इसको आप चेंज करवा लेना, क्योंकि इसके अंदर से पानी, मिट्टी, मॉइस्चर जाके पिन को बहुत जल्दी जैम कर देगा। क्योंकि ये पिन अभी ज़्यादा घिसी नहीं है, इसलिए प्ले ख़त्म करने के लिए हम एक पतली शीट इसके अंदर डाल रहे हैं। लेकिन याद रखना, अगर प्ले बहुत ज़्यादा हो तो नया सेट ही डलवाना सबसे बेटर ऑप्शन रहता है। अब इसकी जो कैलिपर पिन है वो अंदर हम डाल के इसकी बूट को अच्छे से फिक्स कर लेंगे और लास्ट में चेक करेंगे कि इसकी जो मूवमेंट है वो सही है या फिर नहीं। तो इसकी बूट को अच्छे से फिट करेंगे और इसकी जो मूवमेंट है वो सही है। अब बहुत से लोग ये कहेंगे कि इसमें नई पिन डलवाना सही था, तो मेरे केस में पिन ज़्यादा कटी नहीं है। फ्रंट के दोनों टायर में 4 पिन है और चारों पिन में मैंने ये काम करवाया है और जो प्रॉब्लम है वो मेरी अभी सॉल्व हो गई है। अभी नेक्स्ट सर्विस में मैं इसमें नई पिन डलवाऊंगा, तो उसका वीडियो मैं आपसे शेयर करूँगा। तो ये एक छोटा सा वीडियो था, कैसा लगा कमेंट करके बताना। कोई डाउट हो तो कमेंट करना। मिलते हैं किसी नई वीडियो में।